है। यदि आप एक किसान हैं और एक ट्रैक्टर लेना चाहते हैं या अन्य कोई किसी उपकरण लेना चाहते हैं तो हमारे वीडियो को देखते रहिए। ट्रैक्टर पे 1 लाख रुपए तक की छूट मिल रही है और अन्य कृषि उपकरणों पर भी बहुत भारी छूट मिल रही है। तो आप हमारे वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखते रहिए, इसमें पूरी जानकारी हम आपको देंगे। उससे पहले आपसे निवेदन है कि प्लीज़ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। देखिए, केंद्र सरकार की योजनाओं के तहत एकीकृत बागवानी विकास मिशन योजना के अंतर्गत केंद्र सरकार और राज्य सरकार मिलकर के किसानों के विकास के लिए विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों का संचालन करती है। दोस्तों, हमको पता नहीं हो पाता है कि किन किन चीज़ों पे कैसे कैसे क्या क्या छूट मिल रही है, क्या क्या नई योजनाएं हैं। तो प्लीज़ हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। पूरी नई नई जानकारियाँ हम आपको देते रहेंगे। अन्य क्षेत्र के तुलनात्मक लाभ और हम इससे विविध कृषि मौसम विशेषताओं के साथ सामंजस्य रूप में क्षेत्र आधारित स्थानीय विविधीकृत रणनीति के माध्यम से, जिसमें अनुसंधान, प्रौद्योगिकी, प्रति विस्तार, फसल कटाई की खाद के बाद का प्रबंधन, प्रसंस्करण और विपणन शामिल है। दोस्तों, इसका उद्देश्य बागवानी उत्पादन में वृद्धि करना, बागवानी विकास के लिए चल रहे अनेक योजनाबद्ध कार्यक्रमों को आपस में क्रियाशील सह के रूप में सहयोगी बनाना, कुशल और अकुशल व्यक्तियों, विशेष रूप से बेरोजगार युवा वर्ग के लिए रोजगार सृजन के अवसरों को उपलब्ध करना, इस योजना की विशेषताएं हैं। दोस्तों, इसके बाद आइए हम आपको बताते हैं कि यदि आप एक ट्रैक्टर लेना चाहते हैं तो आप कैसे उसको ले सकते हैं। दोस्तों, आपका सपना यदि है तो ये साकार होने जा रहा है। देखिए, हार्टिकल्चर मैकेनाइजेशन ट्रैक्टर 20 bhp तक, पावर टिलर 8 bhp तक एवं उससे अधिक तथा सीड सोइंग, प्लांटिंग, खुदाई उपकरण पे सरकार छूट दे रही है। ये क्रम संख्या आप देख सकते हैं। स्वचालित शक्ति चालित मशीन ट्रैक्टर 20 bhp तक 3 लाख रुपए प्रति यूनिट जिसकी कीमत हो, उसको सामान्य वर्ग के लिए लागत का 25% अधिकतम या ₹.75 लाख यानी कि 75,000। लघु एवं सीमांत कृषक अथवा अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति अथवा महिलाओं के लिए लागत का 35% अधिकतम ₹1 लाख तक ट्रैक्टर पे छूट मिल रही है। पावर टिलर bhp 8 bhp से कम 1 लाख रुपए उसका दाम है तो उस पर 40,000, सामान्य के लिए, अन्य लोगों के लिए 50,000 रुपये। पावर टिलर 8 bhp और उससे अधिक पे जिसकी कीमत 1.5 लाख रुपए तक हो, अधिकतम छूट 60 लाख रुपए सामान्य वर्ग के लिए, और अनुसूचित जाति या लघु सीमांत कृषक के लिए 75,000 रुपये की छूट मिल रही है। सोइंग, प्लांटिंग, रिपिंग, डिपिंग उपकरण जिसकी कीमत 30,000 रुपये, अधिकतम 15,000 रुपये तक की छूट और 12,000 रुपये तक की छूट इस पर आपको मिल रही है। दोस्तों, उसके बाद यदि आप पावर स्प्रे लेना चाहते हैं, उपकरण दवा के छिड़काव, फसलों के अन्य किसी प्रयोग के लिए, तो उस पर भी छूट मिल रही है। इस पर देखिए, पौधा रक्षा उपकरण, फसलों पर छिड़काव हेतु शक्ति चालित स्प्रेयर मशीनें विभिन्न प्रकार की हैं। इसमें कितनी छूट मिले देखिए। पावर स्प्रेयर 8 लीटर से 12 लीटर पे और ₹62,100, सामान्य वर्ग के लिए लागत का 40%, लघु सीमांत कृषक के लिए लागत का 50%, माने आधी छूट पे आपको मिल रहा है। पावर स्प्रेयर 12 से 16 लीटर जिसका दाम 7600 रुपये अगर है तो लागत का 40%, सामान्य के लिए, अन्य लोगों के लिए, लघु सीमांत कृषक, अनुसूचित जाति के लिए 50%। पावर स्प्रेयर 16 लीटर से अधिक के लिए जिसकी कीमत 20,000 रुपये यदि हो तो लागत का 40%, सामान्य वर्ग के लिए, लघु एवं सीमांत कृषक, अनुसूचित जाति के लिए लागत का 50%। ट्रैक्टर माउंटेड पावर स्प्रेयर 35 bhp से अधिक पे ₹1,26,000, लागत का 40% और लागत का 50% कम से सामान्य और अनुसूचित वर्गों के लिए। तो दोस्तों, इसको आप पा कैसे सकते हैं, कहां से जानकारी आपको मिलेगी, आइए हम बताते हैं। प्लीज़ हमारे वीडियो को देखते रहिए। आवेदक की पात्रता की शर्तें, लाभार्थी चयन में द्वारावृत्ति डुप्लीकेसी नहीं हो, अर्थात राज्य सेक्टर या राष्ट्रीय योजना या किसी अन्य समान योजना में एक ही लाभार्थी चयनित नहीं किए जाएंगे। दोस्तों, ये कार्यक्रम राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों की तरफ से चलता है। यदि आपने किसी राज्य या केंद्र के किसी एक योजना में लाभ ले लिया है तो आपको एक ही प्रकार से लाभ मिलेगा। आप राज्य और सरकार और केंद्र सरकार दोनों के लाभ नहीं ले सकते। कृषक को योजना का लाभ प्राप्त करने हेतु वेबसाइट पर ऑनलाइन पंजीकरण कराना होगा। लाभार्थी के पास उपयुक्त भूमि स्वयं के नाम का राजस्व अभिलेख में दर्ज होनी चाहिए। कृषकों को अपने आवश्यक दस्तावेज जैसे भूमि के पहचान हेतु खतौनी, किसान बही, किसान की पहचान, वोटर ID, राशन कार्ड, आधार कार्ड, पासपोर्ट एक तथा बैंक खाते की पासबुक का पहला पन्ना जिस पर खाता धारक का विवरण अंकित हो उपलब्ध कराना होगा। लाभार्थी को संबंधित कार्यक्रम की प्रारंभिक तकनीकी जानकारी हो। लाभार्थी नई तकनीकों को अपनाने हेतु जागरूक हो, मुझसे अभिरुचि औद्यानिक कार्यक्रमों के प्रति होनी चाहिए।
लाभार्थी योजना के अंतर्गत अनुदान धनराशि के अतिरिक्त संबंधित कार्यक्रम पर व्यय होने वाली धनराशि तथा आवश्यक संसाधनों को वहन करने में सक्षम हो। आवेदन कैसे करें? योजना का लाभ पाने के लिए इच्छुक कृषकों को वेबसाइट upagriculture.com पर ऑनलाइन पंजीकरण कराना अनिवार्य है। कृषक साइबर कैफे, जन सुविधा केंद्र, कृषक लोकवाणी से ऑनलाइन पंजीकरण करा सकते हैं। कार्यक्रम के अंतर्गत लाभार्थियों का चयन पहले आओ पहले पाओ के आधार पर किया जाएगा। अधिक जानकारी के लिए जनपदीय उद्यान अधिकारी से संपर्क करें। दोस्तों, एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी, यदि आप ये वेबसाइट upagriculture.com खास तौर से उत्तर प्रदेश सरकार की है। यदि आप उत्तर प्रदेश से बाहर के हैं तो मेरा आपसे निवेदन है कि ये योजना पूरे देश में चलाई जा रही है बागवानी मिशन के अंतर्गत। तो आप अपने जिले के जिला उद्यान अधिकारी से संपर्क करें और वहां से आपके राज्य की योजना निश्चित रूप से आपको जानकारी पूरी की पूरी मिल जाएगी। और मेरी जानकारी के अनुसार ये पूरे देश में चल रही है, तो इससे आपको वहां से भी ये सुविधा मिल सकती है। यदि कोई आपको असुविधा होती तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को जरूर दबाएं। मोबाइल से देख रहे हैं तो भी लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, बेल आइकन को जरूर दबाएं, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।